અમદાવાદમાં છવાયો ફિલ્મ છોટા ભીમનો ફીવર દિગ્દર્શક રાજીવ ચિકલાની ફિલ્મ છોટા ભીમ એન્ડ ધ દમયા એકત્રીસમી મેના રોજ સિનેમાઘરોમાં રિલીઝ થવા માટે તૈયાર છે બાળકોનો પ્રિય સુપર હિરો છોટા ભીમ અને તેની સેના આ ઉનાળામાં દર્શકોનું મનોરંજન કરવા માટે સ્ક્રીન પર જીવંત થશે રિલીઝ પહેલાં જ ફિલ્મને સ્ટારકાસ્ટ પોતાનો જાદુ બતાવવા અમદાવાદ પહોંચ્યા હતા जिसमें मैंने भीम का रोल किया है भीम बहुत ज़्यादा केयरिंग है वो उसके मन में कभी भी किसी के लिए भी कोई वो बुरा नहीं सोचता है वो सबकी हेल्प करता है और वो लड्डू इसका बहुत बड़ा शौकीन है भीम के लिए प्ले करने में सबसे बड़ी जो कठिनाई आई थी वो एक्शन सीन्स ही मैं बोलूँगा क्योंकि ये मेरा फ़र्स्ट टाइम था एक्शन सीन्स करने के लिए तो वो उड़ना हारनेस पहनना उसमें थोड़ी डिफ़िकल्टी आई थी आगे मैं हॉलीवुड में भी जाना चाहूँगा हॉलीवुड में प्रोजेक्ट्स करना चाहूँगा मेरा नाम सोना पांडे है और मैंने मतलब सीरियल्स में काम किया कुकुबा के ये चाहत पे और मीट में किया बहुत सही में किया और ये जहाज़ पे किया कैसा लगा मुझे बहुत अच्छा लगा है काम करके बच्चों के साथ ज़्यादा मज़ा आता है हाँ बहुत मज़ा आता है બાળકોએ પ્રખ્યાત અક્ષરધામમાં પ્રાર્થના કરી અને તેમની ફિલ્મની રિલીઝો માટે આશીર્વાદ માગ્યા હતા સાબરમતી નદીના કિનારે આયોજિત વિવિધ પ્રવૃત્તિઓમાં કલાકારોએ લોકો સાથે વાર્તાલાપ કર્યો હતો ઝુંબા થી લઈને મજેદાર ચોક આર્ટ ક્રાફ્ટ અને પેઇન્ટિંગ એક્ટિવિટી સુધી સ્ટારકાસ્ટે અમદાવાદના બાળકો સાથે સેલ્ફી સેશન અને વાર્તાલાપનો આનંદ માણ્યો नटखट है जुलबुल है मस्ती खोर है भीम की बेस्ट फ्रेंड है और जब भीम को लड्डू चाहिए होता है ताकत चाहिए होती है तब तो छुटकीों से लड्डू देती है और जब छुटकी अपना तरकीबें यूज करती है जब उनके पूरे टीम को नीड में होता है छोटा भीम काम करने का कैसा लगा मुझे बहुत अच्छा लगा मैं जब छोटी थी तब मैं छोटा भीम बहुत देखती थी मेरी फेवरेट कैरेक्टर छुटकी थी और मैंने कभी इमेजिन नहीं किया कि मैं छुटकी की रोल प्ले करूँगी छोटा भीम कर सरमियान में मैं कालिया बनाऊँ तो जो आपने कार्टून देखा होगा तो आपको पता ही है कालिया सबसे ज़्यादा ताकतवर बनना चाहता है और हमेशा भीम को नीचा दिखाना चाहता है वो भीम से बड़ा बनना चाहता है और इस मूवी में वही है एक कॉमेडी एंगल लाता है जो कालिया और डोलू बुलू का एक बॉन्डिंग होता है वो एक बहुत बड़ा कॉमेडी एंगल आता है वो इस मूवी में भी लाया है लेकिन इस मूवी में दमयान कसाया है तो ढूलपुर का सवाल है तो मैं हाथ जोड़ चुका इस फिल्म में खेर अने मकरन देश पांडे साथ यज्ञ भसीन लीड रोड में आ फिल्म में कबीर शेख आदविक जायसवाल दैविक दाव, दावर दिव्यम दावर

बोलू बोलू सब लोग मौजूद हैं भीम के इस गांव पे किसी का खतरा साया मंडरा रहा है हमारा जो कैरेक्टर है नेगेटिव कैरेक्टर है दमयान उसका बहुत खतरा है ढोलकपुर के ऊपर और उससे बचाने के लिए हमारे साथ दिया है अनुपम खेर जी ने जो गुरु शंभू का रोल कर रहे हैं मकरंद देश जी हैं जिन्होंने स्कंदी का कैरेक्टर किया है जो दमयान का साथ देते हैं तो बहुत सारा मस्ती मज़ा मसाला है इस मूवी में अब ये सब मिल जादू से क्या दमयान को हरा पाएंगे कि दमयान से हार जाएंगे वो जानने के लिए तो आपको मूवी देखनी पड़ेगी के साल पूरे देखा है, उनके लिए एक फीलिंग है कि असली बच्चों वाला बन के बड़े पर्दे पर पे आ रहा है तो क्या अलग है और क्या खास है वो जानने के लिए उत्सुकता बनाई गई है बहुत ग्रिपिंग स्टोरी है बहुत सारा वी है इसमें मैं कहना चाहूंगी कि इंडिया की फर्स्ट बिगेस्ट वी एफ मूवी है जो ग्रीन गोल्ड स्टूडियोज़ ने करी है किड्स मूवी बहुत सारा मस्ती है बहुत सारी म्यूज़िक है बहुत जादुई गाने हैं बहुत सारा धमाल है तो प्लीज़ थिएटर्स में जाइए और देखिए राजीव चिकला दिग्दर्शक अने मेगा चिकला द्वारा निर्मित छोटा भीम एंड द कर्स ऑफ द डैम दमयान વિક્રમ દ્વારા લખાયેલી છે ફિલ્મનું સંગીત રાઘવ સચેરે આપ્યું છે આ ફિલ્મ એકત્રીસ મેના રોજ સિનેમાઘરોમાં રિલીઝ થનાર છે દર્શક મિત્રો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપની હારતા રહો એસ લાઈવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર